नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त चेतन सिंह ओनली आयुर्वेद में आपका स्वागत करता हूं। आज फिर आपको एक नया घरेलू नुस्खा बता रहा हूं। जैसे कि आजकल मौसम बदल रहा है, सर्दियों की वजह से कई लोगों को क्या सुबह उठते उठते ही छींकें या जुकाम, खांसी, एलर्जी, ये एक बहुत ही कॉमन समस्या है हर एक में। तो इस समस्या से मुक्ति दिलाने के लिए एक बहुत ही सरल और सिंपल नुस्खा तो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ये नुस्खा मैंने खुद ने एक्चुअल में हर साल में मैं इसको बनाता हूँ और यूज़ करता हूँ, और बनाने में बहुत सरल है। और ये बीमारियाँ तो नज़दीक नहीं आती हैं, और बल्कि हमारे टोटल ओवरऑल बॉडी में भी बहुत इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग रहती है, और एलर्जी वगैरह ये सब चीज़ें सही रहती हैं। तो आइए मैं आपको बताता हूँ कि इसमें अपने को क्या करना है, ठीक है। और चलो सबसे पहले देख लेते हैं कि अब मैंने क्या कुछ लिया है। सबसे पहले आप इसमें देखिए, आपको ज़रूरत है बादाम की। यहाँ पर मैंने अच्छी क्वालिटी के बादाम लिए हैं, और उसके साथ में आपको चाहिए काली मिर्च, साबुत काली मिर्च, और मिश्री, डले वाली मिश्री। तो ये क्या आपको साबुत ही लेनी है, पीसी हुई मत लेना, घर पे लाके अच्छे से खुद से पीसना है। तो मैंने आपकी सहूलियत के लिए यहाँ पिसवा के रख दी है। 3 चीज़ें ये है, चौथी चीज़ है खसखस, जिसको हम पोस्त दाना बोलते हैं। तो ये है खसखस के बीज, बिल्कुल बारीक होते हैं राई की तरह, वो काली होती है, सफ़ेद होते हैं। तो ये खसखस के बीज हैं। ये एक्चुअल में अफीम से निकलते हैं, उसी का प्रोसेस होकर निकलते हैं। तो ये खसखस हो गई, ये 4 चीज़ें अपने को लेनी है। तो मैंने मिश्री यहाँ पर पीस ली है, बादाम यहाँ पर पीस लिए हैं, और काली मिर्च भी पीस ली है। अब इन चारों चीज़ों को मिला करके, बहुत ही सरल है, इनकी क्वांटिटी कितनी लेनी है। बादाम आपको 500 ग्राम लेने हैं, या अगर कम भी ले तो उसी अनुपात से देख लीजिएगा। बादाम 500 ग्राम है, और काली मिर्च 100 ग्राम है, मिश्री भी 500 ग्राम है, और काली मिर्च और खसखस 100 ग्राम लेनी है। ये 4 चीज़ें आप बनाइए, और इस सबको बराबर मतलब कि पीस करके, चूर्ण करके, उसको बाद में आपको इनको मिलाना है। तो मिला के दिन में आपके सहूलियत के लिए मैंने मिला के रखा हुआ है, आपको दिखाता हूँ। जस्ट ये देखिए, मैंने ये सब कुछ मिला करके रख लिया है। अब ये आपको कैमरा मैन अच्छे से दिखाएंगे। तो ये सब चीज़ें क्या है, मिल गई हैं। अब इसको क्या करना है, जब ये सब चीज़ें अच्छे से मिल जाएं, तो इसको सिर्फ 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम को, अगर कोई छोटा बच्चा है तो उसको आधा चम्मच दे दीजिए, ठीक है, सुबह शाम में। इससे क्या है, उसकी एक तो इम्यूनिटी स्ट्रांग रहेगी, उसको नज़ला, जुकाम, खांसी जल्दी से पकड़ नहीं करेंगे, और फेफड़ों की जितनी भी समस्याएं हैं वो भी साफ होंगी। कईयों के क्या होता है कि फेफड़ों में कफ जमा हुआ होता है, या सूखी खांसी आती है, कफ बाहर नहीं निकल पाता, रात को परेशानी होती है। रात को अक्सर 3-4 बजे के समथिंग जो है हमारे ये ज़्यादा समस्याएं आती हैं। तो ये जो चीज़ है आपको इन सभी प्रकार की, ये एस्थमेटिक पेशेंट्स के लिए भी बहुत अच्छी है। जिनको एस्थमा है, जिनको ब्रोंकाइटिस है, उनके लिए भी बहुत अच्छी है। यानी कि ये एक कंप्लीट सर्दियों के लिए आपका बढ़िया, आपका क्या कह सकते हैं, रसायन बन गया है। और रसायन आप इसको यूज़ कीजिए, और आपको इससे बहुत फायदे होंगे। इसको लेना कैसे है, बच्चों के लिए आधा चम्मच है, बड़ों के लिए 1 चम्मच। इसको आप गर्म दूध के साथ, मैंने ये दूध भी ला के रखा है, मैं भी इसको इस्तेमाल करके देखूंगा। तो बस ये स्वादिष्ट आपके लिए कुछ चीज़ तैयार हो गई है। इसको एंजॉय कीजिए और हेल्दी रहिए। थैंक यू।